दोस्तों यार, आज की डेट में अलार्म्स तो हम सभी लगाते हैं अपने फोन्स में, और कुछ कुछ तो मेरी तरह होते हैं जो कि इतनी सारी बहुत सारी अलार्म्स लगा लेते हैं। लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जो दुनिया की पहली मैकेनिकल अलार्म क्लॉक थी, जिसको बनाया था लेवी हचिंस ने 1787 में, वो सिर्फ सुबह 4 बजे ही बजती थी। टाइम सेट करने का ऑप्शन था ही नहीं, अलार्म बस सुबह 4 बजे ही बजेगी, और वो लेवी हचिंस ने अपने खुद के लिए बनाई थी। फिर 1876 में जाके दोस्तों जब बनी वाइंड अप अलार्म क्लॉक, तब जाके अलग अलग टाइम सेट करने का ऑप्शन था। वैसे आपके फोन्स में क्या ऐसे अलार्म है, या सुबह एक ही अलार्म है 4 बजे का? वीडियो को लाइक और शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताओ। जय हिंद, वंदे मातरम।